The highlight is कि we have created some sounds like rain, train sound, thunder, हवा का इफेक्ट ये क्रिएट किया है. इसमें तौफिक जी ने काफ़ी चीज़ें में हेल्प किया है. He has created a lot in this. और इसकी नई चीज़ ये है कि इसमें कोई भी दूसरा इंस्ट्रूमेंट हमारे साथ मतलब बिना रिदम के कोई नहीं है. एंड वी हैव ट्राइड ऑल, ज़्यादातर सब मात्राएं यूज़ की है. 9 है, 13 है, काफ़ी अलग अलग किए करने की कोशिश की हम लोगों ने.